हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं ब्लैक हेडेड आइबिस के बारे में बताने जा रहे हैं। यह 30 इंच लंबा होता है, जिसकी लंबी काली टेढ़ी और नीचे झुकी हुई चोंच होती है, जिसका सिर, गला और चोंच पूरे काले रंग के होते हैं और पूरा शरीर, बाकी शरीर इसका सफ़ेद रंग का होता है। और इसका मुख्य भोजन कीड़े मकोड़े, मेंढक, घोंघे इनका मुख्य भोजन होता है। और इनका निवास स्थान 1 या 2 के झुंड में झील या सरोवर के किनारे इनका मुख्य भोजन होता है।